मुल्क में कहीं शदीद गर्मी तो कहीं बारिश और बर्फबारी। लाड़काना मुल्क का गर्म तरीन शहर 49 डिग्री की गर्मी 51 डिग्री की महसूस की गई। सिब्बी, तुर्बत और सखर में 48 डिग्री पर 50 डिग्री की गर्मी का एहसास रहा। नवाब शाह में दर्जा हरारत 45, हैदराबाद में 41, लाहौर में 39, बहावलपुर, मुल्तान और कराची में 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। जहलम, जफरवाल समेत गिरदो नवाह में बारिश। इस्तोर में कई रोज़ से जारी बारिश से मामूलात ज़िंदगी मुतासिर। द्यामी रोड चलास में बारिश और बर्फबारी। बाबूसर, नांगा पर्वत और बटुगा टॉप पर भी बारिश और बर्फबारी। कोहिस्तान के इलाके जो जाल में बारिश के बायस लैंड स्लाइडिंग। शाहराह कुराकरम बंद, मजीद लैंड स्लाइडिंग का खदशा। नीलम और भिम्बर में तेज़ हवा के साथ बारिश। रती गली, झील और बबून वैली में बर्फबारी। दरियाई नीलम और बरसाती नदी नालों में पानी के बहाव में इजाफा।